एक बहुत बड़ा तोता जिसका नाम रॉकी है वो खाने की तलाश में एक गांव में आता है। वहीं गांव के कुछ लोग मिलकर रॉकी को रस्सी से पकड़ लेते हैं और फिर उसे पिंजरे में बंद कर देते हैं। रॉकी भूख के मारे रोने लगता है। इसकी खबर रॉकी की दोस्त केटी को लगती है, जो कि एक बिल्ली है। फिर केटी उस गांव जाती है और अपने दोस्त रॉकी को पिंजरे से बाहर निकालकर वो दोनों गांव के लोगों से बचकर दूर भाग जाते हैं। और इस तरह केटी अपने दोस्ती का फर्ज निभाती है।